और अद्भुत नज़ारा, बहुत ही शानदार और ख़ूबसूरत। इसको कहते हैं खुदा की कुदरत। और ये देखिए आप मेरे सामने ये देख सकते हैं, एक तरफ बादल पूरे काले काले छाए हुए हैं और दूसरी तरफ नीले नीले बादल। ये कुदरत का करिश्मा है। क्या कहेंगे आप? अपना राय हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। मैं हूं आपका दोस्त साहिल और ऐसे ही वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। जब तक के लिए जय हिंद।